प्रिय बंधुओं, मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि मुझे खांसी की शिकायत बराबर रहती थी। मैं बायां करवट जब भी लेटता था तो मुझे बहुत ज़ोर से खांसी हो जाता था और मुझे मेरे पेट में भी काफ़ी शिकायत रहता था और मेरा शुगर लेवल भी करीब कुछ दिनों से ये फास्टिंग 196 और खाना के बाद 298 तक पहुंच गया था। मुझे पंचतत्व चिकित्सा के माध्यम से मैंने पंचतत्व चिकित्सा वालों से मैंने संपर्क किया। उन्होंने मेरी काफ़ी मदद की। उन्होंने मेरे बाएं हथेली के जस्ट अंगूठे के बगल में एक पॉइंट को दबाने को कहा, जिससे दबाने से मुझे काफ़ी दर्द हो रहा था। उन्होंने फिर मुझे एक उपचार बताया कि आप जो है वहीं एक ग्रीन कलर से उसे बराबर आप सर्किल करता रहिए। हर 2 घंटे पे 3 घंटे पे आप उसे डार्क ग्रीन कलर से उसे हमेशा उस जगह पे आप सर्किल बना करके बनाते रहिए आप। मैंने ये पद्धति मैंने 3 दिन लगातार मैंने ये किया और मैं पाया कि अब मैं काफ़ी हद तक मेरा जो है स्वास्थ्य बहुत हुआ। मेरी खांसी बिल्कुल चली गई। मुझे अब बिल्कुल खांसी नहीं हो रहा, मेरा पेट भी सही है और आश्चर्य की बात है कि मेरा शुगर लेवल भी फास्टिंग 148 और करीब करीब खाने के बाद 200 तक पहुंच गया। मैं इन पंचतत्व चिकित्सा वालों को मैं बहुत बहुत तहे दिल से मैं उनका धन्यवाद मैं करना चाहूँगा और आप सबों से भी मैं अनुरोध करूँगा कि इस पद्धति को आप लोग अपनाएं और अपने आप को स्वस्थ रखें। धन्यवाद।